एबे एबे पाणीपाग विभाग तरफ आसिला एक बड़ खबर। दशहरा भिजिब ओडिशा। बंगोपसागर में दाना बांधुची लघुचाप। दक्षिण पूर्व बंगोपसागर में पार्श्ववर्ती अंडमान सागर सृष्टि होइछि घूर्णिबलय। यह 20 तारिख बेलू ता लघुचाप परिणत होबार संभावना रही। यार प्रभाव में अधिकांश स्थान में हालुकारू मध्यम धरण वर्षा होबार संभावना रही। तेज क्यों जिले में केते मात्रा वर्षा हो ताकू नहीं संपूर्ण अपडेट जानिबा, किंतु ता पूर्व वीडियो लाइक करूँ, चैनल को सब्सक्राइब करूँ, पाखे बेल आइकन दबाई ऑल नोटिफिकेशन ऑन करूँ। चलतु डेरी नक खबर उपर नजर पकाइबा। तेबे वर्तमान पाई जहाँ सूचना मिलूची सारा राज्य में एवं पाग मुख्यतः सुखिला रहा बेले तापमात्रा स्वाभाविक ठारू 2 ରୁ 3 डिग्री उपर रोचे। तेबे पश्चिम झड़ प्रभाव में आसंता 2 दिन पर्यंत राज्य में किसी जिले में हालुकारू मध्यम धरण वर्षा हो पारे बोली पूर्वानुमान करछि पाणीपाग विज्ञान केन्द्र। आज कोरापुट, रायगढ़, गंजाम, गजपति, कंधमाल, पुरी, झारसुगुड़ा और मयूरभंज वर्षा होबार संभावना रही। काली दक्षिण ओडिशा 7 जिले में पाग मेघुआ रहिबा सह वर्षा हेबो। तेबे आसंता 20 तारिख बेलू लघुचाप सृष्टि हेबा संभावना थिबारु वर्षार परिमाण बढ़ी पारे, किंतु लघुचाप टीर केन्द्रस्थल एवं तार गति कुआडे हेबो से नहीं वर्तमान स्पष्ट सूचना मिली नाही। जदि ता केंद्रीय बंगोपसागर में सृष्टि होई दक्षिण ओडिशा, आंध्र प्रदेश मुहां हेबो, तेबे दक्षिण आभ्यंतरीण ओडिशा समेत उपकूल एवं संलग्न जिले में वर्षा हो पारे। जदि ता पश्चिमबंग एवं बांग्लादेश मुहां हुए, तेबे उत्तर आभ्यंतरीण ओडिशा समेत उपकूल ओडिशा किसी जिले में हालुका वर्षा हो पारे बोली पाणीपाग विशेषज्ञ तरफ सूचना मिली। तेबे लघुचापटी अधिकांश घनीभूत हो ओएलमार्क लो प्रेशर एवं अवपात परिणत यथेष्ट संभावना रही। अवपात हेले ओडिशा रे ता प्रभाव अधिक रहिबो नाही, किंतु वर्षा प्रभाव में तापमात्रा स्वाभाविक ठारू 2 ରୁ 3 डिग्री पर्यंत कमिबो। सामान्य शीत अनुभूत हो पारे बोली पाणीपाग विभाग तरफ आकलन करा जायछि। बास यह थिला पाणीपाग विभाग लाटेस्ट अपडेट। एही बोली पाणीपाग विभाग लाटेस्ट अपडेट पाइबा गले आम चैनल को सब्सक्राइब करी पाखे बेल आइकन दबाई ऑल नोटिफिकेशन ऑन करंतु।